أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله الطيبين الطاهرين واللعن الأبدي على أعدائهم أجمعين أما بعد فمن كلام له صلى الله عليه وآله وسلم إذا أراد الله بعبد خيرا فقهه في الدين محترم ناظرين وسامعين معصوم کا فرمان ہے اللہ تعالیٰ جس بندے کی بھلائی چاہتا ہے فہمہ فی الدین اس کو دین کی سوجھ بوجھ دیتا ہے اس کو دین کو سمجھنے کی توفیق عطا فرماتا ہے۔ دین دو چیزوں کا مجموعہ ہے، ایک چیز کا نام اصول دین ہے جو ہمارے بنیادی عقائد کا نام ہے، اور دوسرا فروع دین جن کا تعلق ہماری عملی زندگی سے ہے۔ ہماری عملی زندگی سے متعلق ایک انتہائی حساس مسئلہ جو اس وقت معاشرے میں رائج ہے اور بہت سارے لوگوں کو یہ مسئلہ پیش آتا ہے، اور اس مسئلے کا جو شرعی حکم ہے اس سے بے خبری اور جہالت کی وجہ سے انتہائی خطرناک قسم کے اقدامات یا معاشرے میں وہ اعمال انجام پاتے ہیں، اور وہ مسئلہ ہے جس کا تعلق طلاق سے ہے۔ بنیادی طور پر طلاق کی دو قسمیں ہیں۔ ان قسموں کو بیان کرنے سے پہلے یہ عرض کروں کہ جب کسی خاتون کو طلاق دی جاتی ہے، اور البتہ ایسی خاتون کی جس کو نکاح کے بعد اس کی رخصتی بھی ہوئی ہو اور 50 سال یا 60 سال سے اس کی عمر زیادہ نہ ہو، ایسی خاتون کو اگر طلاق دی جائے تو وہ طلاق کے دوسرے دن شادی نہیں کر سکتی، اور اس کی حکمت بھی یہی ہے۔ غالباً اس سے پہلے بھی ایک دفعہ عرض کیا تھا کہ اگر طلاق کے فوراً بعد وہ خاتون شادی کرے جو ابھی بانجھ نہیں ہوئی اور اس سے کوئی بچہ پیدا ہو، تو یہ پتہ نہیں چل سکے گا کہ یہ پہلے شوہر کی اولاد ہے یا دوسرے شوہر کی اولاد ہے۔ اس سے بچنے کے لیے خاتون وہ طلاق کے بعد کچھ عرصہ گزارتی ہے، انتظار کرتی ہے، دوسرا نکاح نہیں کرتی ہے۔ یہ جو کچھ عرصہ گزارتی ہے اس کو عدت گزارنا کہا جاتا ہے، اس کو عدت۔ طلاق خاتون کو دی جاتی ہے پاکی کی حالت میں، 3 دفعہ پاک ہونے تک یہ خاتون دوسری شادی، دوسرا نکاح نہیں کر سکتی، اس کو عدت کہتے ہیں۔ تمہیدی طور پر یہ اس نقطے کو سمجھنے کے بعد اب ہم طلاق کی دو بنیادی قسموں کو بیان کریں گے۔ ایک طلاق وہ ہے جس کو طلاق رجعی کہا جاتا ہے۔ طلاق رجعی کا مطلب ہے کہ ایک شخص اپنی بیوی کو طلاق دے، اور طلاق دینے کے بعد اسی عدت کے دوران، یعنی 3 دفعہ پاکی کی مدت گزرنے سے پہلے پہلے، اگر وہ پشیمان ہو جائے اور اس خاتون کو دوبارہ گھر لے آئے تو وہ لا سکتا ہے بغیر کسی نکاح کے، یعنی اس طلاق نے اپنا یعنی وہ مکمل طور پر ابھی اثر انداز نہیں ہوا ہے، اس کا جزوی اثر ہوا ہے۔ اگر عدت کے گزرنے تک وہ اس سے دوبارہ اس کو نہیں بساتا، دوبارہ گھر نہیں لاتا، پھر یہ مکمل علیحدگی ہو جائے گی اور نئے نکاح کے بغیر وہ دوبارہ اس کے نکاح میں نہیں آ سکے گی۔ لیکن اگر عدت گزرنے سے پہلے پہلے پشیمان ہو جائے، اسی خاتون کو دوبارہ گھر بلاتا ہے اور اس کو بساتا ہے کسی نئے نکاح کے بغیر، وہ اس کو دوبارہ بیوی بنا سکتا ہے۔ اس کو رجوع کہا جاتا ہے۔ رجوع زبانی بھی کیا جا سکتا ہے، کہے کہ میں نے اپنی بیوی کو جو طلاق دی تھی میں نے رجوع کر لیا ہے، یہ اب اس کی فل بیوی ہو جاتی ہے۔ یا عملی طور پر رجوع کرے، یعنی کوئی ایسا کام کرے کہ جو آدمی یعنی اپنی بیوی کے علاوہ کسی اور سے نہیں کر سکتا، ہاتھ لگاتا ہے یا اور دوسرے جو ہے نا وہ کام کرتا ہے، اس کو رجوع کہتے ہیں۔
वो तलाक की जिसमें इद्दत गुजरने से पहले पहले रुजू की गुंजाइश हो उसको तलाक रजई कहते हैं, और वो तलाक कि जिसमें इद्दत गुजरने से पहले उसकी गुंजाइश ना हो रुजू की, नए निकाह की ज़रूरत पड़े, उसको तलाक बाइन कहा जाता है। तलाक बाइन वो खातून कि जिसके शोहर के साथ किसी वजह से ताल्लुकात कशीदा हों, मुआशरे के अंदर फौरी तौर पर जो पहला काम किया जाता है वो खातून अदालत चली जाती है। और अदालतें भी वो एक खास फिक्र की रोशनी में वो फारिग कर देती है, एक दो समातों के बाद उसको खुला खुला कहते हैं, उसको खुला। खुला का मतलब होता है कि खातून अपने मियाँ से तलाक का मुतालिबा करती है, आप मुझसे इतने पैसे ले लें मुझे तलाक दे दें, या मैं हक महर माफ़ करती हूँ आप उसके बदले मुझे तलाक दे दें, इसको खुला कहा जाता है। खातून अदालत में जाके वो रुजू करती है कि मेरा जो है ना वो तलाक खुला दी दी जाए या तनसीख निकाह, और अदालत उस खातून को फारिग कर देती है। फिक्ह जाफरी में इस तलाक की कोई हैसियत नहीं है, इस तलाक की कोई हैसियत नहीं है, इसलिए कि निकाह में दोनों की रजामंदी ज़रूरी होती है, लड़का लड़की औरत मर्द दोनों की रजामंदी ज़रूरी होती है। लेकिन एक दफ़ा निकाह होने के बाद तलाक का जो इख्तियार है वो मर्द के पास होता है, खातून के पास नहीं होता, खातून के पास नहीं होता। अगर खातून अदालत चली जाती है और अदालत उसको उसके लिए सेगे तलाक जारी करे, इस तलाक की कोई शरी हैसियत नहीं है। इस तलाक के अंदर जो अदालत में दी जाती है, फिक्ह जाफरी में जो तलाक के शराइत मोतबर हैं ज़रूरी हैं उनका ख्याल और लिहाज नहीं रखा जाता। मसलन फिक्ह जाफरी में तलाक के सेगे जब जारी हो रहे हों, तहरीरी तौर पर तलाक नहीं होती है, जब तलाक के सेगे बोले जा रहे हों तो उस वक्त दो आदिल गवाहों की मौजूदगी ज़रूरी है, दो आदिल गवाही दें अपने कानून से सेगे तलाक जारी होते हुए सुने और बाद में वो गवाह बने। खातून को पाक होना चाहिए इन दिनों में, और इस पाकी के दौरान उनका आपस में कोई ताल्लुक भी ना रहा हो मियाँ बीवी का। अदालत में जो तलाक दी जाती है उनमें इन तमाम इनमें से किसी भी शर्त का ख्याल और लिहाज नहीं रखा जाता। नंबर एक, शोहर की मर्जी के खिलाफ है, तलाक शोहर के हाथ में है, खातून के हाथ में नहीं है। खातून डिमांड कर सकती है, खातून मुतालिबा कर सकती है कि आप मुझे तलाक दे दें, इतने पैसा मुझसे ले लें। अब वो उसका मियाँ पाबंद नहीं है कि खातून का मुतालिबा पूरा करे और उसको तलाक दे दे, उसकी मर्जी है हक महर माफ़ करवा के तलाक दे दे, या हक महर बिलफर्ज दे दिया है तो कुछ रकम लेके उसको तलाक दे दे, या कहे कि नहीं मैंने तुम्हें बसाना है मैं तुम्हें तलाक नहीं देने चाहता। एक तो ये इख्तियार मर्द के पास है, खातून के पास नहीं है। नंबर दो, दो आदिल गवाहों की गवाही नहीं होती है, ये भी नहीं देखा जाता कि इन दिनों में खातून पाक है या नहीं है, लिहाजा अदालत से जो तलाक जारी की जाती है वो फिक्र है जाफरी के मुताबिक उसका कोई असर नहीं है, 100% वो अपने उसी साबिक शोहर के निकाह में है। अब वो बाज लोग ये इतना आम है फौरन चले जाते हैं, मुझसे अक्सर लोग रबता करते हैं अदालत से हमने तलाक ले ली है, वो जैसे बहुत बड़ा उन्होंने कोई खैबर फतह कर लिया या कश्मीर फतह कर लिया। मैं उनसे कहता हूँ कोई फायदा नहीं है, आपने पैसा जाया किया है, वकील की जेबें भरी हैं, वक्त जाया किया है, और उसके अलावा दोनों पार्टियों में मियाँ बीवी और उनके खानदानों में मुनाफरत बढ़ी है, कशीदगी बढ़ी है, हाँ वो दुश्मनी बढ़ी है। अदालत में जाहिर है दोनों जब केस लड़ेंगे दोनों के पैसे खर्च होंगे ऐसे ही बगैर किसी नतीजा और फायदे के। इस तलाक का कोई फायदा नहीं है, इस तलाक का कोई फायदा नहीं है, इस तलाक की बुनियाद पर वो आगे किसी और मर्द से उसका निकाह नहीं हो सकता, क्योंकि पहले के निकाह में है। एक औरत दो मर्दों के निकाह में नहीं आ सकती,
हाँ, एक मर्द के निकाह में कई औरतें आ सकती हैं। चार औरतें, चार कुरान में है, चार तक शादियां कर सकते हो। एक मर्द की चार औरतें हो सकती है, लेकिन एक औरत का एक शोहर होता है, दो शोहर नहीं होते। वो अभी अभी तक पहले के निकाह में है, इसलिए कि उसने तलाक नहीं दी है, और जो अदालत ने जारी की है वो शोहर की मर्जी के बगैर है, शराइत का भी ख्याल नहीं रखा गया है। एक तो ये कि ये अभी वो दूसरा निकाह सही नहीं है। उसके अलावा एक और इंतहाई खतरनाक सूरत हाल ये है कि बाद फुकहा के नज़दीक वो जिसने इस खातून से निकाह किया है, जिसकी अदालती तलाक हुई है और उसके शोहर ने उसको तलाक दी नहीं दी, ये खातून उस दूसरे मर्द के लिए हमेशा के लिए हराम हो जाती है। फर्ज करें पहला शोहर राजी हो जाए, उसकी मिन्नत की जाए, अच्छा जी पैसे ले ले आप, वो तलाक दे दें, वो राजी भी हो जाए, तो इद्दत गुजारने के बाद ये खातून किसी और मर्द से तो निकाह कर सकती है, उस मर्द से निकाह नहीं कर सकती है जिसने उसको निकाह के दिनों में उससे निकाह किया है, जब वो पहले के निकाह में थी। ये निकाह दर निकाह है। एक आदमी जिसने बीवी को तलाक नहीं दी है और अभी उसके निकाह में है, एक गलत तलाक को सही तलाक समझ के किसी दूसरे से अगर निकाह पड़ता है कोई आलिम दीन मसले से लाइल्मी की वजह से, एक तो ये है कि ये तलाक सही नहीं है। पहले वो जो अदालत ने जारी किया तलाक सही नहीं है, और वो एक आदमी की बीवी है, दूसरे से निकाह नहीं हुआ, वो जो हुआ है सही नहीं है। सिर्फ ये नहीं कि हुआ है और सही नहीं है, आइंदा भी कभी वो शख्स इससे निकाह नहीं कर सकता, जब तक कि यानी पहला शोहर अगर उसको शरी तलाक दे भी दे, फिर भी किसी और से वो शादी करेगी, उस मर्द से शादी नहीं कर सकेगी। हराम मुअब्बद कहा जाता है उसको। ये बात फुकहा का है, जना आयतुल्लाह उज़्मा कैस सिस्तानी, जिनकी दुनिया में अक्सर अहले तशय्यो तकलीद करते हैं, उनके फतवा के मुताबिक अमाल अपने अंजाम देते हैं, वो कहते हैं एहतियात वाजिब के तौर पर वो दूसरे मर्द के लिए हमेशा के लिए हराम हो जाती है। एहतियात वाजिब दो टोक फतवा नहीं समझा जाता। जिस मसले में आपके मुज्तहिद ने दो टोक फतवा नहीं दिया है, एहतियात वाजिब कहा है, अगर कोई और मुज्तहिद उसके बाद के नंबर का इल्मी एतबार से वो उसको जायज करार दे, आप सिर्फ इस मसले में उस दूसरे के फतवा पर अमल कर सकते हैं। बाद मराजे हैं जैसे शुबेरी जंजानी हफ़ज़हुल्लाह, वो कहते हैं नहीं, ये इसने इस गलत तलाक को सही तलाक समझ के आगे तलाक दी है गलत फहमी के नतीजे में, इसलिए वो हराम मुअब्बद नहीं होगी। अगर बिलफर्ज अगर कोई सिस्तानी का मुकलिद ये गलती करे, तो इस मसले में उसको शुबेरी जंजानी की तरफ रुजू करके वो उससे शादी कर सकते हैं, अलबत्त उस सूरत में कि उसका पहला शोहर जो है वो उसको सही तलाक दे, दो आदमियों की मौजूदगी में जब वो पाक हो और इद्दत भी गुजर जाए तो फिर वो उससे शादी कर सकता है, लेकिन रुजू के बाद। रुजू के बाद बहुत पेचीदा मसाइल हैं निकाह के तलाक के। मुझे ताज्जुब होता है ऐसे लोगों का, सादा लोगों का, जो ये नारा लगा रहे हैं बगैर सोचे समझे। हम सब अल्हम्दुलिल्लाह फख्र करते हैं इस पर, अपनी मजालिस में भी, अपने सिटेजुम पर भी, कि अल्लाह ताला ने सकलेन यानी कुरान और इतरत पैगंबर से तमस्सुक करने का हुक्म दिया है, यानी अपने दीन को कुरान और अहले बैत से लेने का हुक्म दिया है, और हम उनसे लेते हैं। वो आदमी जो जिसको ना कुरान का पता है, अहकाम से मुतालिक कितनी आयात हैं, अहकाम शुरू होते हैं नजासात से लेकर हुदूद और ताज़ीरात तक हजारों मसाइल बयान किए गए हैं वो रिवायात के अंदर। उस बेचारे मिस्कीन को नहीं पता कि अहकाम से मुतालिक पुरानी आयात क्या हैं, अच्छा उनकी तफसीर क्या है, ये तो बात की बात है। अहकाम से मुतालिक कितने हजार रिवायात अहले बैत अतहार अलैहिस्सलात वसलाम के से वारिद हैं, मनकूल है, उसका भी उनको नहीं पता। लेकिन एक रटा हुआ है जुमला, मासूम की तकलीद नहीं होती। अच्छा जी, हम मासूम की तकलीद नहीं करते,
अच्छा भाई, अगर आप मासूम की तकलीद नहीं करते, आपको मुबारक हो, आपको मुकम्मल कुरान भाई बिस्मिल्लाह से वरनास के सीन तक 114 सूरे और 6666 आयात की तफसीर भी आपको आती है, और मासूमीन की 50 या 60 हज़ार रिवायात जो कि अहकाम के बारे में हैं वो भी आपको, अगर आप उनकी तफसीर भी आती है, आपको मुबारक हो। किसी की तकलीद न करें, खुद कुरान और सुन्नत पर अमर करें, सखलेन पर अमर करें। लन तज़िल्लु बादी, हरगिज मेरे बाद गुमराह नहीं हो गए। लेकिन अगर वो कुरान ही नहीं पढ़ा हुआ है बंदे खुदा, न उसको ये पता है कि नमाज के बारे में कितनी आयात है, रोज़े के बारे में कितनी आयात है, नजासात के बारे में कितनी आयात हैं, तिजारत के बारे में, बेंकी के बारे में, नजर, कसम, इला, तिजारत, मीरास, हुदूद व ताज़ीरात, कर्ज, ये इनके बारे में वो कितनी आयात हैं, कितनी रिवायात हैं उनका नहीं पता। सिर्फ एक जुमला रटाया हुआ है कि हम वो गैर मासूम की तकलीद नहीं करते। ये इंतहाई ख़तरनाक नारा है। इंसान को, मोमिनीन को होशियार रहना चाहिए कि सकलेन से तमस्सुक का तरीक़ा क्या है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।